आमचे मुखार पावन सरल्यात कन्वेनर ऑफ आम आदमी पार्टी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ दिल्ली श्री अरविंद केजरीवाल आणि त्याचे सांगायचं ऑनरेबल सीएम ऑफ पंजाब श्री भगवंत सिंग मान आणि राज्यसभा यंगेस्ट मेंबर ऑफ द पार्लमेंट राज्यसभा फ्रॉम पंजाब एंड ऑल द कोऑर्डिनेटर्स ऑफ आम आदमी पार्टी सोनिया मात्र मोठे ताळो दिओ आणि त्यांची उमेदवाडो So he'll be visiting to the Moral Mohalla Clinic. So meanwhile, all of us can have our seat and just wait for a few minutes until he visits and comes back. I have been telling Honorable CM Arvind Kejriwal Mohalla Clinic Suru Kele. Tumhi aikala pole na asale. Amche gaonche amdar Honorable MLA Captain Ben Sugeja sir Good Health Clinic open kela. Kya clinic ka tumhe che zora che ko dekhe che program free of cost le tha. You have come here for treatment. Yeah. What is the problem you have? Diabetes and pressure. Blood pressure. Yeah. So this is your first visit or you come here early? No, I come here regularly. From the time they opened it. Okay, so you get your medicines here? Yeah, so this is basic medicine. Oh. And you get your diabetes medicines also from here? Yeah. That's quite a lot. Yeah. Because diabetes is very expensive medicine. Basic blood. Not very high. Under control. Metformin. Yeah, metformin. Metformin. You stay close by? Thank you. ऑनरेबल सी एम ऑफ दिल्ली श्री अरविंद केजरीवाल आमचे दुसरे आणि तिसरे क्लिनिक विजिट करतात ते म्हणल्यार विजन क्लिनिक हे विजन क्लिनिकान डोळ्याचो टेस्ट आणि टेस्टिंग डोळ्याची This is mobile? No, sir, but the equipment is mobile. Oh, equipment is mobile. Thanks to Captain Pelsi, I guess, surgeries are free, right? He's sponsoring the patients on a subsidized rate. We've done cataract operations free for my constituency. Done almost 40 operations. 12 be 3 operations ke patients here for that. And on that day when we had our... Patient ka ek hi visit hai, hospital aake jaana hai, post office done here. This is our patient. Achha. Hi, how are you? You have come here for treatment? Yes, sir. What is the problem? I had a cataract operation. You have already had operation? Yeah, already. When? In the month of October. Now you're feeling better. Yeah. So free medicines, free operation. You stay in Benolim only? Okay. Very good. How many patients come in a day? कितने patients आते हैं? Once a week around 30-35 patients. Every visit. अच्छा, you do once a week. Okay. Very nice. This is the every second Saturday, once a month, comes from doctor from Pune, the hearing aid clinic. Oh. Only one second Saturday has happened this month. We started from this month.
as of today, we have given 3 hearing aids free. Planning is that to have 100 hearing aids free for the constituency per year. That is the donor. So it's a very good thing. I'm coming from Mumbai. Actually, we do the free check for years, and further we are delivering the hearing aids free of cost to the patient who was suffering from hearing. We are finding a solution. Very good. आपका ऑपरेशन हुआ? क्या कैसा था? ठीक है ठीक है. अभी तकलीफ नहीं है? ये कुछ नहीं, फ्री में हो गया. अभी कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है. वेरी गुड. यू आर हैप्पी? वेरी गुड. वेरी गुड. ओके, ऑल थ्री ऑफ यू वर ऑपरेटेड. ओके, वेरी गुड. Yes, he is a good MLA. Thank you very much. Yeah. So thanks to sir. Sir has given us this idea of doing these things. Both of us, me and Bhagwant Mann, is Punjab Chief Minister. We have come to watch, see his work. We have heard a lot that he's both our MLAs are doing good work. Yeah. Very good. So both of us have come to see the work. Thank you very much. Thank you. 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 Where is the third one? You said there is another one. Medical unit. Achha. Unit, Muntate Medical Equipment Facilitation Unit, which is on the first floor. So this premise belongs to whom? Oh, acha. So here you keep your डिस्प्ले, बट दिस वी स्टार्टेड ड्यूरिंग कोविड इन 2020. तो कोविड के टाइम पे बहुत सारे इक्विपमेंट्स थे. नाउ व्हाट वी हैव डन इज वी हैव केप्ट ऑक्सीजन कंसंट्रेटर, व्हीलचेयर्स एंड बेड्स. सो दिस इज ऑन रिटर्नेबल बेसिस. पीपल गिव अस सेकंड हैंड, वी टेक सेकंड हैंड. पीपल गिव अस न्यू, वी टेक न्यू. एंड वी गिव इट ऑन रिटर्नेबल. अच्छा, थोड़े दिन के लिए ले जाते हैं फिर वापस महीने के लिए. दे टेक इट टिल द परसेंटेज back to normal and then they give us back. Okay. So this is the unit which we have started from 2020, much before election, and we have continued this. So stock has become just plus 50 beds, almost close to 100 wheelchairs now donation. This specification unit, so it's a nice thing. It's on reasonable basis. Very good. This is the unit, and the pediatric clinic is in the other office. So there we won't be going, but it's the fourth clinic. So this is daily? This is once a week. Hearing is once a month. Once a month. And pediatric? Once a week. Once a week. This is around the year. This is around the year. Ashay Koro Nami Sumar, 30 beds and 33 wheelchairs. Patient are by Hidoni Asar. Formula the Sotra Oxygen Concentrators. Patient are by Hidoni Asar. And Chenna patients for a Zan Kotri. इक्विपमेंट नहीं आया, दो उधर खड़े हो जाते हैं, दो इधर. इक्विपमेंट भी साथ में ले लीजिए. वेंजी यू कम हियर. अच्छा, बैक साइड में आ जाओ. दे आर ऑल्सो बेड्स ना? सेमी फॉलो बेड्स. थैंक यू थैंक यू. हाँ, विल सी योर ऑफिस. ओके, ठीक है. यू आर डूइंग गुड वर्क. वेरी नाइस. नहीं, हेयर पीडियाट्रिक क्लिनिक इज एंटायर. हाय, हाउ आर यू? हॉस्पिटल व्हिच इज ओपन ऑन थर्सडे एवरी इवनिंग 5:30 टू 7:30. I request the Honorable MLA Shri Benzi Vegas to escort our dignitaries on stage.
sincere appreciation towards our dignitaries who are pillars of support and source of knowledge and inspiration to us all. I now request our Honorable MLA, Sri Venzi Viegas, will now honor our dignitaries on the dais. Here we will represent the Kunbi fabric. Shawl, but I will not Kunbi it fabric the neck, is the state fabric. Which been the lost the art generation back, okay. But now different nice. Forces in are trying to revive this tribal fabric sakte, and give it a different identity. Weavers have been identified and many young talented are being given free training. I request everyone to give a round of applause to our dignitaries. Bahut style hamare paas bahut hai bahut hai. Thank you. Thanks. On behalf of the Rosary College of Commerce and Arts, the faculty here will now express their love and appreciation to our leaders. I request the faculty to please come forward and give your token of appreciation to our Honorable MLA, Sri Venzi Viegas. First to sir. Sri Honorable CM of Delhi, Sri Arvind Kejriwal, sir. Thank you. To our Honorable CM of Punjab, Sri Bhagwan Singh Mann. And to our Honorable MLA of the Naulam Constituency, Sri Venzi Viegas. Now that we have expressed our gratitude, now I invite Mr. Mario Pereira, the Assembly Coordinator, to deliver the welcome speech. Hello. On behalf of the Benauli team, I would like to welcome Sri Arvind Kejriwal, CM of Delhi, Sri Bhagwant Mann, CM of Punjab. Welcome to Benauli. Welcome to the land of Benauli, where we had grown a seed in 2019 by winning a first ZP seed of Aam Aadmi Party. That is Hangal. Very humble. And now that seed has grown to a big tree in the form of winning two seats in Goa, Captain Venzi Viegas and Cruz Silva. And we promise that these two trees will give fruits in 2027 and will win all the seats in 40 constituency. Yeah. Do you promise? Yes. We'll do it, right? सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आमच्या कॅप्टना वयर जरी तर हांव कितें सांगतलो जाल्यार म्हज्यान सांगूंक जाता 1977 कार्मोनाच्या गांवान एक फूल फुल्लें आनीक तें जावन आसा कॅप्टन Venzi Viegas. तो ताणें आपले शिकप आपल्या गांवांत आपल्या गांवच्या इस्कॉलांत तो शिकलो. शिकून फुडलें शिकप करून तो भायर गेलो. भायर वचून सुमार 17 वर्सां ताणें बोटीर काम केलें कॅप्टन म्हणून. आनी कॅप्टन म्हणून काम करता आसतना ताणें आपले फॅमिलीक सगळें सूख दिलें. आपले फॅमिलीचो पेज ताणें आपल्या खांदार घेतलो आनी तो आपल्या फॅमिली सांग आतां खुशाल आसलो. कांय ताका गरज आसोंक ना हे पॉलिटिक्सान येवपाक. सगळें ताचे लागीं आसले. पूण जेन्ना गोंयांत इतलें वायट घडटा ताका दिसलें हे कितें वायट घडटा तें बंद करूंक जाय आनी तेंच बंद करूंक जाय म्हणून तो भायर सरलो. आनी आपलो एक बरो स्ट्रोंग आवाज घेवन तो सगळें जे रॉंग जातालो थंयचो तो उबो रावन तें तो उमयतालो. सोशल वर्कर अशें ताणें 7 ते 8 वर्सां ताणें काम केलें. मागीर तो आम आदमी पार्टीन जॉयन जालो. आम आदमी पार्टीन जॉयन जावन ताणें आम आदमी पार्टी वांगडा काम केलें. 7 वर्सां काम केल्या उपरांत
2022 ताका टिकेट मेवली आम आदमी पार्टी चे बणावले कॉन्स्टिट्युएंसी उपरांत ते कॅम्पेनिंगाक इलेक्शनाच्या कॅम्पेनिंगाक आम्ही सगळे भोंवताले सगळे आमचे व्हॉलंटियर आणिक आमकां जायते त्रास जाले जायते तरेन आमकां त्रास जाले आमचे वॅन्सीचे गोरजे भायर जायते व्हिडिओ काढले ताका मोडपाचो तांणी प्रयत्न केलो पूण आमी मोडोंक ना आमी ताप दिले आनी हें इलेक्शन आमी जिखले तर आयज जे आमचे व्हॉलंटियर बेज आसा तो मोडपाचो यत्न आजुनूय चलता जरी तर आमचो कॅप्टन आमचो लिडर जावन जरी तर तो कितेंय डिसिजन घेता जाल्यार हांव मागता आमच्या व्हॉलंटियरा लागी आमी सगळीं एकठांय जावन ताच्या सांगाताक आमी रावंक जाय इतली तेप आमी रावल्यात तेच पासत आमी हे इलेक्शन जिखल्यात आनी जरी तर मुखार तो कितेंय योजिता वो कितेंय स्टेप घेता करूंक ते आमी ताच्या सांगाताक रावन करचे हे सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां सगळ्यांक माचेर आसले काळजांतान देव बरें करूं We have amongst us Honorable Shri Arvind Kejriwal sir and the CM of Punjab, Man Singh sir and our Honorable MLA Captain Vansi Vegas and to show our love and support to a huge volunteer base which we have in our Banaram constituency. On a sad note, our most dear volunteer Bab Jacinto Vaz has passed away. Jacinto Vaz has passed away 2 days back. I request everyone to rise for a 2 minute silence. Thank you everyone. Kindly be seated. Now I request the Honorable MLA, Captain Vansi Vegas, to officially welcome our dignitaries on the day. Good afternoon everyone. Sagyang, Anga, Hajir, Aglalyang, Maya Mugatsa Mug. आमचो सीएम सर अरविंद केजरीवाल आवर कन्वेनर फॉर दी आम आदमी पार्टी माय मेंटर माय पॉलिटिकल गुरु बाय लुकिंग एट हूम आय जॉइंट पॉलिटिक्स बाय लिविंग एवरीथिंग व्हॉट आय वॉज डुईंग इन द पास्ट आय वुड लाईक टू गिव अ बिग हँड अँड वेलकम सर टू कम वॉज हियर And we have made a special visit to this Banaram constituency to visit our office and the work that we have been following and we have been replicating his model over here in Goa. Secondly, I would like to welcome our Punjab, Chief Minister of Punjab, Sri Bhagwat Mann Singh Mansab Ji, who has also given his support throughout this journey of mine from the time he has been elected and for all the guidance that he has been showering upon us where overall farming and other things needs to be done and needs to be replicated as a model here in Goa. Like to also welcome our member of parliament and one of the youngest and dynamic personalities in this political new setup which we have started is our very own Sri Dr. Sandeep Patak ji, who is always there for the quick support and yes or no decision making for me whenever I need. Our state president, Bab Amit Arogad Amgalo, who all knows Amit Palekar,
thank him for being here, always guiding me and taking that little bit of punch whenever I give, which everyone knows, and he's always absorbing that. Thank you, Amit Bab, for being here. सगळ्याचं ओळखीचं आणि आमचं आम आदमी पार्टीचं दुसरं खांबो जे पार्टीन आणि लोकांनी मिळून हाडून आज ही दोन सीटां दिल्यात आमदार आमगेलो वेलीचो आमदार वेलकम इंजिनियर क्रूज सिल्वा आणि द सीड विच वी ग्रू फर्स्ट अँड द रिझन फ्रॉम दॅट सीड वेअर आय ग्रू अप and where the people of Benaulim and where the people of Goa saw a hope by winning the first seat with our symbol as a broom. I would like to say a very big round of applause for the youngest ZP that we have here, Hyderabad Engine. Saying this, all my coordinators today who are here, all my seven villages, Zaunti Amge Surale village, Zaun coordinator Bab Kevin, Amge Kolwa village, कोऑर्डिनेटर बाब मिनीन बणाले कोऑर्डिनेटर आलबान जो आज ना बोटी रहा वारका विलेजी बाय सेलू उल्लिम विलेजी बाब मान्युएल आणि कार्मोना विलेजी बाब मॅक आणि केसी विलेजी बाब क्लाइड आणि आमचो गोयचो स्पोक्स पर्सन जो आमगे सावदासून आहा आमगेलो बाब पॉली लोगो केळशीचो आय वूड लाईक टू वेलकम ऑल ऑफ यू ऑल अँड गिव अ बिग राऊंड ऑफ अप्लॉज फॉर दिस एंटायर टीम हू हॅज वर्क डे अँड नाईट टू मेक द ड्रीम of the Aam Aadmi Party that Sir Arvind Kejriwal has shown the world today. Arvind ji clinic which has shown, the Mohalla clinic which has come up and which the world has acknowledged, we tried to replicate a part of that clinic just to show ki if there is an intent to do something, you can do wonders. And people are there to support you, whether you are in the ruling or whether in your opposition, it does not matter. There is lot of good people and I would really like to thank all my donors, all my supporters who have supported these clinics, who have supported the daily cost of the clinics, who have supported the daily cost of the operations of the eye clinic, the daily cost of the hearing aids of the hearing aid clinic, the daily running cost of the medical equipment. जी आमको आहे द मेडिकल इक्विपमेंट जी आम दिताय रिटर्नेबल बेसिस दॅट्स द कॉस्ट सपोर्ट करता आणि द क्लासिक हॉस्पिटल विच इज सपोर्टिंग द पीडियाट्रिक क्लिनिक विच इज देअर इन द कार्मोना ऑफिस सो वी गॉट फोर क्लिनिक्स विच वी हॅव रेप्लिकेटेड अँड ब्रोकन अप फ्रॉम द मोहला क्लिनिक डिझाईन अँड द आयडिया इज की आज वेन वी आर ट्राईंग टू शो दिस इंटेन्शन दॅट वी वॉन्ट टू प्रूव्ह दॅट वी आर हिअर टू एन्श्युअर दॅट युअर हेल्थ is prior and it is the government's duty ki pratyek governmentan jaunte electricity jaunte udok jaunte health jaunte education yo soglyo osto angar gepaje ani ha gaun allo amge model when we started campaigning about the Aam Aadmi Party we always said that give us a chance give us an opportunity we will do this audience we will do that you all gave me an opportunity I would like to thank all my people of Benaulim constituency for having the trust in me and I will be completing 2 years myself and engineer Bruce in 2 years without any allegations without any corruption charges without any kind of trouble you can see he has sincerely worked it is all because to prove to the people of Goa that we can do politics without making sure that we get disturbed with the present things that is going on in Goa. And ye kitak kota ami focus tumcha tumge family tumge friendan sagle goy goy sangpak ki aaj don seat aali ki amka ani seat jai 2027 la am seat jai 2024 lok sabha decision je kitak ami ghetle te decision tu am support gatle mro ani ho jo wow ra because we can ensure ki ho jo trust दोन वर्सां जाले उलयती तीन वर्सां टर्म काबाक उत्पसन आमी आसतले आनी मुखार तुमी आमकां आनी सपोर्ट दिवन ही 2019 0 करून आसता एक मारून म्हळ्यार 35 सीट इफ नॉट 35 20 सीट पूण दिया 21 सीट दिया आनी आमगे फूल 100% गोवर्मेंट गोंय हाडपाक आमकां एक चान्स दिया आनी हो चान्स दिवन जाल्यार आम गोंयकारांक ज्यो वस्त गोंयकारां जायो म्हज्या नाय सगळे इश्यू उलोवपाक जाताय पूण हे सगळे इश्यू उलय हांव
और टाइम सरागे जो रूपा तो युवाना उन जय गोइंगराक आज त्रास सताय जय गोइंगराक आज त्रास केल ले आहे जे सामान्य कॉमन मुंचा जे त्रास सताय जाऊ तो गॅसी सिलिंडर लागून त्रास झालो आहे जाऊ ते पेट्रोलि पैसा लागून त्रास झालो आहे जाऊ ते बाजी देसने जो पैसा झालो तो त्रास झालो आहे द पीपल आर सफरिंग टुडे बिकॉज ऑफ द डेली कॉस्ट ऑफ लिविंग वी हियर गिव अस एन अपॉर्च्युनिटी वी विल गव्हर्न टुडे Myself and Cruz is governing the administration of Benaulim. We have shown that administration in Benaulim can be governed in a very honest manner. Give us an opportunity and we will replicate this governance model all over Goa. Yes, Amam, Jo Bor Guru. Thank you very much. Thank you, Benzi Viegas. We can really see that the people over here are really there to encourage and support you. Thank you once again. Now we have Honorable Chief Minister of Punjab, Shri Bhagwan Singh Mann, to express. Sir, please express yourself to our Benaulim constituents. सभी को बहुत ही प्यार भरी नमस्कार, सत श्री अकाल, नमस्ते. आज बेनोलिम विधानसभा में आने का मौका मिला और आपके अपने एमएलए कैप्टन वैन जी जो उन्होंने हेल्थ के मामले में काम किया है वो देखने का मौका मिला बहुत ही कमाल है और ये सिर्फ आम आदमी पार्टी कर सकती है और कोई पार्टी नहीं कर सकती और ये सोच सिर्फ अरविंद केजरीवाल की हो सकती है और किसी की नहीं हो सकती बाकी सब नफरत की राजनीति करते हैं धर्म की राजनीति करते हैं जाति की राजनीति करते हैं आम आदमी पार्टी है जो हॉस्पिटल की राजनीति करती है स्कूलों की राजनीति करती है बिजली की राजनीति करती है पानी की राजनीति करती है इंफ्रास्ट्रक्चर की राजनीति करती है तो ये सब हमारे सुप्रीमो अरविंद केजरीवाल जी की सोच का असर है दिल्ली में सरकार बनी तीसरी बार तो दिल्ली के काम क्योंकि थोड़ा नजदीक है दिल्ली से पंजाब इट्स ओनली 250 किलोमीटर अवे फ्रॉम नेशनल कैपिटल तो दिल्ली के काम पंजाब पहुंच गए तो 2022 में पंजाब वालों ने भी दिल्ली के कामों पर मोहर लगाते हुए 117 में से 92 सीट दी 92 आउट ऑफ 117 हमने पंजाब में शुरू कर दिया वही काम और हमें थोड़ा फायदा ये रहा कि अरविंद केजरीवाल जी ने उन कामों की मुश्किलों को झेला हुआ था हमें बने बनाए काम मिल गए हमको पता था कि मोहल्ला क्लिनिक कैसे बनता है क्योंकि हमने बने हुए देखे थे उसके पीछे कितनी दिक्कतें आती हैं मुश्किलें आती हैं वो नहीं हमने देखी थी हमने तो सुनारे की दुकान से सोना ही खरीद लिया वो सोना कौन सी भट्टी में से निकल के आया था हमें नहीं पता भाई तो हमने तो 600 इस वक्त राइट नाउ 664 आम आदमी क्लिनिक्स आर देयर इन पंजाब एंड 120 आर रेडी टू ओपन मे बी ऑन 26 जनवरी गणतंत्र दिवस रिपब्लिक डे 800 हो जाएगा हमारा और आपको जान के हैरानी खुशी होगी 70 लाख बंदा वहां पे आके अपना इलाज करवा के वापस जा चुका 70 लाख मींस एवरी फोर्थ पर्सन वी हैव 3 करोड़ पॉपुलेशन इन पंजाब मोर देन 3 करोड़ और एक सबसे बड़ी बात जो हो रही है उससे कि हमारे पास रिकॉर्ड आ रहा है कंप्यूटर में कौन से एरिया में कौन से मरीज आए डायबिटीज के कितने आए हाइपरटेंशन के कितने आए ब्लड प्रेशर के कितने आए बच्चों में कौन सी बीमारी ज्यादा है कौन से इलाके में ज्यादा है तो हमको ये पता चलता जा रहा है कि पंजाब में कौन से एरिया में कौन सी बीमारी ज्यादा फैल रही है हम उस हिसाब से वहां स्पेशलिस्ट
डॉक्टर या स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल हम खोल रहे हैं ताकि उस बीमारी को दबाया जा सके। फर्स्ट स्टेज पे तो ये हमारी पार्टी, हमने गारंटी दी थी, अभी तो खैर गारंटी लफ्ज हमारा चोरी कर लिया गया है बड़े शानदार तरीके से, और हमें भी कोई दुख नहीं है, हम तो और बना लेंगे, उनको ऐसे बने बने चीजें मिलती रहती, जुमले हैं उनके तो। अब जब भाजपा के लिए बजने लगी खतरे की घंटियां, तब मोदी को याद आई केजरीवाल की गारंटी। हम तो पहले संकल्प पत्र होता था, घोषणा पत्र होता था, मैं नहीं खर्च होता, अब कहते हैं मोदी की गारंटी। अरे कमाल, ये बात भी मैंने पार्लियामेंट में बोल दी थी। मुझे कैप्टन वैंजी ने बताया कि आपके खाते में सब गोवा में 15-15 लाख रुपए पहुंच चुके हैं, नहीं है तो आप तो कह रहे थे आगे पंजाब में भी नहीं है, वो नहीं आएंगे, वो तो जुमला था, जुमला पार्लियामेंट में मैंने बोला, मैंने कहा 15 लाख की रकम लिखता हूं तो स्याही सूख जाती है, 15 लाख की रकम लिखता हूं तो स्याही सूख जाती है, काले धन के बारे में सोचता हूं तो कलम रुक जाती है। मोदी जी हर बात ही जुमला निकली, अब तो ये भी शक है क्या चाय बनानी आती है। मुझे लगता वो भी नहीं आती होगी पक्का, वो भी जुमला ही है, क्योंकि जब वो स्टेशन बना था तब तो मोदी जी हिंदे, वो तो बाहर ही बना था, तो मोदी जी बहुत बड़े हो चुके थे, तो बड़ो क्या बगोडरा बहुत बहुत पता नहीं, तो पटड़ी बनाने वालों को चाय पिलाते रहे, वो तो बाद में बनी है बहुत रेल पटरी, वो भी जुमला ही होगा, तो क्या करें इनका भाई साहब, पूरे देश को झूठ बोल रहे हैं, क्या करें। सिर्फ एक ही बंदा है जो उसके सामने खड़ा होकर कहता है मोदी कर ले जो करना, वो है उसका नाम अरविंद केजरीवाल। मैं तो स्कूल बनाऊंगा, मैं तो अस्पताल बनाऊंगा, मैं तो बिजली पानी फ्री दूंगा, तू पकड़ पकड़ के हमारे मंत्री को अंदर करना कर दे, इंदर जैन को अंदर कर दे, मनीष सिसोदिया को अंदर कर दे, संजय सिंह को अंदर कर दे, मुझे ईडी के नोटिस भेजता रहे, लेकिन मैं तो काम की राजनीति करता रहूंगा, मेरी राजनीति का नाम है काम। सो काम की राजनीति हम करना जानते हैं, हमें डराते हैं कि जेल में डाल देंगे, ईडी भेज देंगे, ईडी वाले भी आके हमें कहते हैं, कहते क्या करें कोई सबूत तो है नहीं हमारे पास, बस आना पड़ता है, बॉस का हुक्म है। मैंने कहा ले जाओ हमारे घर से जो भी निकल जाए, चलो 50-50, तो हमें नहीं कुछ मिल रहा वहां से, तुम कहां से ढूंढ लोगे, पक्कर लोग हैं हम तो, पैसे कमाने वाले काम तो छोड़ चुके हैं। मैं बहुत फेमस आर्टिस्ट था, मैं फिल्में हिंदी फिल्में लाफ्टर चैलेंज बहुत बड़े काम कर सकता था। अरविंद केजरीवाल जी IRS ऑफिसर थे, इनकम टैक्स कमीशन का जो ऑफिस का तो चपरासी जो है PN जो है वो भी बोरियां भर के लेके जाता है नोटों की, ये तो कमिश्नर थे, छोड़ दिए काम। कारण ये कि देश के लिए कुछ करना है, जितने मर्जी इकट्ठे कर लो पैसे हीरे मोती, मगर ख्याल इतना रहे कफन पे जेब नहीं होती, सब कुछ यही है। जो ये लूट रहे हैं कर रहे हैं, पता नहीं क्या इनका वजन तो धर्मराज जी से ऊपर, यमराज से बात हो चुकी है इनकी, आपके पैसे ऊपर आ सकते हैं, इसीलिए लूट रहे हैं इनको, और को क्या पता नहीं तो क्या चक्कर है। तो पंजाब में 40,000 नौकरियां देते, सरकारी नौकरियां 20 महीने में 40,000 सरकारी नौकरियां देके आपके सामने खड़ा हूं। पंजाब में बिजली फ्री है, 90% घरों को बिजली का बिल जीरो आता है, दिल्ली में भी फ्री है। और पंजाब में एक उल्टी गंगा बही है पिछले दिनों, आमतौर पे सरकार आती है
सरकारी अदारों को घाटे में दिखाकर अपने मित्र दोस्तों को बेच देती है। एयरपोर्ट बेच दिए, पोर्ट बेच दिए, तेल बेच दिया, रेल बेच दिया, भेल बेच दिया, LIC बेच दी, सब कुछ बेच दिया। पंजाब में सरकार क्योंकि ईमानदार है, अरविंद केजरीवाल के जो दिए हुए प्रण हैं, दिए हुए वचन हैं, उन पे चलती है। पंजाब सरकार ने घाटे में चल रहा प्राइवेट सेक्टर का एक थर्मल प्लांट 540 मेगावाट का 1 जनवरी को खरीदा है। हमने खरीदा है, पहली बार हुआ प्राइवेट सेक्टर को, पब्लिक सेक्टर खरीद रहा है 540 मेगावाट का, 1,080 करोड़ में खरीदा है श्री गोविंदवाल साहब ने अमृतसर के पास। ये काम है, ऐसे काम चाहिए गोवा में। आप भी झाड़ू उठा लो, कुछ ज्यादा हमारा कोई बड़ा कोई आंदोलन नहीं करना, कोई बड़े कोई इनकलाब की जरूरत नहीं है। बंद कमरे में छोटी सी मशीन है, पर्दा लगा हुआ है, उस पे झाड़ू वाला बटन है, वो दबा देना है, काम हो जाएगा। आपकी जिम्मेदारी झाड़ू वाला बटन दबा के खत्म, हमारी शुरू उसी दिन से। EVM पक्का, कोई बात नहीं, कोशिश तो कर ही रहे हैं। मैंने पार्लियामेंट में एक बात बोली थी, मैंने कहा जब भी EVM के खिलाफ कोई पार्टी आवाज उठाती है तो बीजेपी EVM के पक्ष में क्यों आ जाती है? नहीं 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 नहीं, ये ठीक है जी, ठीक है, अगर उनको मोदी पर इतना ही यकीन है तो वो कहीं पैसे मर्जी डलवा लो जी, मोदी की लहर है, मोदी की लहर में जीतेंगे। EVM के पक्ष में क्यों आते हैं वो? नहीं नहीं नहीं, ये ठीक है, ये ठीक है, इसका मतलब कुछ तो है फिर, अदरवाइज वो सपोर्ट क्यों करें? अगर उनको मोदी जी की पॉपुलैरिटी पे इतना यकीन है कि चाहे घड़े में मत डलवा लो, चाहे पर्ची से डलवा लो, चाहे कैसे भी डलवा लो, हमें यकीन है मोदी जी की पॉपुलैरिटी है, तो पता चल जाएगा। शक तो हो रहा है, कोई आम लोग कह रहे हैं ना, मैं नहीं कह रहा, शक तो हो रहा है, इसका मतलब है कुछ। चलो भगवान है, वो भी देखेगा, सब कुछ देख भी रहा होगा। सो दो गोवा का एक और भी धन्यवाद करना चाहूंगा, गोवा और गुजरात का खास तौर पे, कि गोवा और गुजरात में जब MLA बने उसके बाद आम आदमी पार्टी नेशनल पार्टी बन गई है, 10 साल में नेशनल पार्टी बन। तो ये दो, ये हिस्ट्री में लिखा गया द फास्टेस्ट ग्रोइंग पार्टी आम आदमी पार्टी। और पंजाब में आप आइएगा, वैसे गोवा वालों को ये कहना कि आप पंजाब आइएगा थोड़ा अलग सा लगता है, लेकिन टूरिज्म के लिए पंजाबी आके देखेगा एक बार, आप तो है ही टूरिज्म के हब है देश का, लेकिन पंजाब में आके देखेगा, गोल्डन टेंपल, बाघा बॉर्डर, पठानकोट में 157 स्क्वायर किलोमीटर और 450 मीटर गहरी लेक है, इससे ज्यादा ग्रीन वाटर दुनिया में नहीं है, और उसका नाम पता क्या रखा हुआ? मिनी गोवा। उसको मिनी गोवा, आप गूगल पे जाके देखना, मिनी गोवा इन पंजाब आप आ जाएंगे। सो एक गोवा तो हमारे पास भी है, तो आप आइए पंजाब, आइए दिल्ली, आइए, हम आपको होस्ट करेंगे। और अच्छा लग रहा है कि इतने समझदार और अच्छे लोग बैठे हैं, और मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा क्योंकि अरविंद जी ने अपनी आने वाली राजनीति की बातें आपको बतानी है। और बस यही कहूँगा कि लोगों को अक्सर कहते सुना है, जिंदा रहे तो फिर मिलेंगे, लोगों को अक्सर कहते सुना है जिंदा रहे तो फिर मिलेंगे, लेकिन इस पंजाबी दिल ने कहा है मिलते रहे तो जिंदा रहेंगे। थैंक यू। मंच पे बैठे हुए पंजाब के लोकप्रिय मुख्यमंत्री और मेरे छोटे भाई भगवंत मान साहब, मंच पे बैठे हुए हमारे गोवा के दो MLAs,
बेंजी एंड क्रूज, हमारे गोवा के अध्यक्ष अमित पालेकर जी, हमारे राज्यसभा के एमपी और देश के हमारे आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संगठन मंत्री नेशनल ऑर्गेनाइजेशन सेक्रेटरी संदीप पाठक साहब, आम आदमी पार्टी के सभी ऑफिस बेयरर्स और यहाँ पे आए हुए सभी भाइयों बहनों माताओं बुजुर्गों बच्चों सबको मेरा नमस्कार प्रणाम और वेरी गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून। हम आपके बीच में 2 साल पहले आए थे वोट मांगने के लिए। आप लोगों ने बड़े प्यार और मोहब्बत से विश्वास करके अपने बेटे अपने छोटे भाई वेंजी को यहां से बेनोलिम से जिताया, उस पर भरोसा किया। इसके लिए हम बहुत बहुत आपके शुक्रगुजार हैं। मेरे पास गोवा से दिल्ली में बहुत लोग आते रहते हैं, गोवा से पंजाब में भी बहुत लोग जाते रहते हैं, मान साहब के पास भी आते रहते हैं। हमें लोगों ने फीडबैक दिया कि हमारे दोनों एमएलए बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अच्छा काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ये जानने के लिए आज मैंने और मान साहब ने तय किया कि हम चलते हैं। अक्सर देखा गया कि नेशनल पार्टियों के नेशनल प्रेसिडेंट 5 साल में एक बार ही आते हैं, चुनाव में ही आते हैं, वोट मांगने आते हैं, काम देखने कोई नहीं आता कि आपने एमएलए जिता के भेजे थे वो काम भी कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो आज हम पहले तो हमने देखा काम, अब आपसे पूछना चाहते हैं कि क्या आप वेंजी के काम से खुश हैं? हाथ उठा के जरा खड़ा करके बताइए कि खुश हैं। अभी मैंने हमने दिल्ली में मोहल्ला क्लिनिक, आम आदमी पार्टी बेसिकली काम की राजनीति करती है। ये काम की राजनीति शब्द जो है ये पहली बार पॉलिटिकल डिक्शनरी के अंदर इन्वेंट किया गया है। आज तक धर्म की राजनीति होती थी, आज तक जाति की राजनीति होती थी, आज तक भ्रष्टाचार की राजनीति होती थी, आज तक गाली गलौज की राजनीति होती थी, आज तक मारपीट की राजनीति होती थी, वायलेंस की राजनीति होती थी, मंदिर की मस्जिद की इसकी राजनीति होती, काम की राजनीति किसी ने नहीं की आज तक, किसी ने बात ही नहीं की, क्योंकि काम तो किसी को करना ही नहीं है। सब आते हैं पैसा कमाने के लिए आते हैं, 5 साल में पैसा कमाते हैं, फिर चुनाव के पहले पैसा बांट देते हैं, वोट खरीद लेते हैं, फिर 5 साल बन जाते हैं, यही चल रहा है, पैसे से सत्ता, सत्ता से पैसा, यही साइकिल पिछले 75 साल से चल रही है। हम लोग राजनीति में पैसा कमाने नहीं आए, हम लोग अपने अपने करियर छोड़ के आए थे। मैं इनकम टैक्स में कमिश्नर था, मान साहब एक बहुत बड़े आर्टिस्ट थे बॉलीवुड में, वेंजी भी एक अच्छा सक्सेसफुल करियर कर रहा था, मर्चेंट नेवी में था, हम सब लोग अपना अपना, अमित पालेकर इज अ वेरी गुड लॉयर, हम सब लोग अपना अपना, संदीप पाठक हमारे जो है वो IIT दिल्ली के अंदर ही वॉज अ प्रोफेसर, हम सब लोग अपना अपना अच्छा करियर छोड़ के आए हैं। क्यों? क्योंकि हमें लगता था कि ये जितनी पार्टियां हैं इन्होंने सारी पार्टियों ने मिलकर सारे नेताओं ने मिलकर देश को लूट लिया। हम सब अपने अपने ड्राइंग रूम में बैठ के बड़ी बड़ी बातें करते हैं, सब लोग गालियां देते हैं, इस नेता को गाली देते हैं, उस पार्टी को गाली देते हैं। हमने ये तय किया कि ये गाली ड्राइंग रूम में बैठ के गाली देने से काम नहीं चलेगा, इस कीचड़ में उतरना पड़ेगा, अपनी झाड़ू लेके खुद ही सफाई करनी पड़ेगी इस कीचड़ की। तब हम लोगों ने आम आदमी पार्टी बनाई, हम पैसा कमाने नहीं आए थे। और जब से आम आदमी पार्टी बनी, दिल्ली के अंदर 3 चुनाव बैक टू बैक 3 चुनाव जीत चुके हैं हम लोग। पहले चुनाव में लोगों ने 28 सीट दी थी, 70 में से 28 सीट्स एंड वी फॉर्म द गवर्नमेंट, इट लास्टेड ओनली 49 डेज। सेकंड बार हमने 70 में से 67 सीट्स हमें दी, वो 49 डेज में हमने जो काम करके दिखाया, दिल्ली की जनता इतनी खुश हो गई, इतनी खुश हो गई, एक साल के बाद जब आया तो 70 में से 67 सीट्स, 5 साल के बाद जब चुनाव हुआ 70 में से 62 सीट्स, इतना बड़ा मैंडेट कभी बैक टू बैक किसी पार्टी को नहीं मिला, और पहली नई नई पार्टी। क्यों? क्योंकि हमने काम करके दिखाया था। आज तक किसी, उसके पहले हमारे बीजेपी होती थी, कांग्रेस होती थी दिल्ली के अंदर, किसी पार्टी ने काम नहीं करके दिखाया था।
हमारा काम देख के फिर पंजाब में हमारी गवर्नमेंट बनी। पंजाब में 117 में से 92 सीट्स अनप्रेसिडेंटेड मैंडेट, और अभी डेढ़ साल दो साल हुए हैं पंजाब के अंदर, और इतना काम पंजाब के अंदर करके दिखाया हम लोगों ने। दिल्ली में और पंजाब में पहले 7-7, 8-8 घंटे के पावर कट लगते थे, अब दिल्ली में 24 घंटे बिजली आती है, पंजाब में केवल दो साल के अंदर 24 घंटे बिजली आती है, और फ्री बिजली आती है, 24 घंटे बिजली आती है, फ्री बिजली आती है, जीरो बिजली का बिल आता है सबका, जीरो आता है। दिस इज अ मिरेकल, जादू है, 24 घंटे बिजली, फ्री बिजली। और दिल्ली के अंदर हमने मोहल्ला क्लिनिक शुरू किए, पंजाब के अंदर भी मोहल्ला क्लिनिक इज लाइक नेबरहुड क्लिनिक। दिल्ली के अंदर लगभग 550 मोहल्ला क्लिनिक दिल्ली के कोने कोने में किए हैं, और मान साहब अभी बता रहे थे 26 जनवरी के बाद पंजाब में 800 मोहल्ला क्लिनिक, नेबरहुड क्लिनिक, पूरे पंजाब के अंदर कोने कोने में मोहल्ला क्लिनिक हो जाएंगे। एवरी 3 or 4 किलोमीटर्स देयर विल बी अ मोहल्ला क्लिनिक, पीपल कैन जस्ट वॉक अप टू अ मोहल्ला। तो अगर आपके घर में खांसी जुकाम छोटी मोटी बीमारियां होती हैं, तो आपको बड़े बड़े अस्पतालों में जाके आप मोहल्ला क्लिनिक में जाइए, नीट एंड क्लीन एनवायरमेंट, एयर कंडीशन क्लिनिक, एंड यू गेट गुड फैसिलिटीज, सारी दवाइयां फ्री, टेस्ट फ्री, डॉक्टर फ्री, इलाज फ्री, सब फ्री। मेरे को जब पता चला वेंजी ने यहां पे एक मोहल्ला क्लिनिक खोल दिया, तो मुझे लगा यार हमारी तो सरकार ही नहीं है गोवा में, इसने मोहल्ला क्लिनिक कैसे खोल दिया, तो पता चला डोनेशन से खोल दिया। आई वॉज वेरी सरप्राइज, बिना गवर्नमेंट के हम सरकार चला रहे हैं, पंजाब में सरकार चला रहे हैं, दिल्ली में सरकार चला रहे हैं, हमारे पास तो सरकारी पैसा है। मैंने अगर 550 मोहल्ला क्लिनिक खोल दिए, सारी दवाइयां फ्री कर दी, मैं कर सकता हूं बिकॉज मैं दिल्ली का मुख्यमंत्री हूं। पंजाब में हमने 800 मोहल्ला क्लिनिक खोल दिए, सारी दवाइयां फ्री कर दी, वो कर सकते हैं सरकार हूं। इसने कैसे कर दिया अपनी विधानसभा के अंदर, और अभी चार मोहल्ला क्लिनिक इसने खोल दिए। तो उससे आज जब मैं अंदर गया, मैंने इससे पूछा, मैंने कहा कैसे चलता है ये, तो बोला सर डॉक्टर्स एंड फ्यू मेडिसिन आर प्रोवाइडेड बाय अ हॉस्पिटल, दूसरी फ्यू मेडिसिन इज प्रोवाइडेड बाय अ फार्मेसी, तो इधर से उधर से जुगाड़ पानी करके इसने एक मोहल्ला क्लिनिक आप लोगों के लिए तैयार कर दिया। कुछ डोनेशन लेता है, कुछ दवाइयां लेता है, किसी के डॉक्टर चुरा लेता है, किसी का कुछ कर लेता है, किसी का कुछ कर लेता है। हेयरिंग एड पूना से, महाराष्ट्र से, पूना से आते हैं, महाराष्ट्र से आते हैं, हफ्ते में एक बार, महीने में एक बार आते हैं, और वो हेयरिंग एड चेक करके जाते हैं। हफ्ते में एक बार इनका आंखों का वो चेकिंग होती है, उसके बाद कैटरेक्ट ऑपरेशन हमने मिले, अभी 4-5 लोगों से मिले जिनका पिछले कुछ दिनों में कैटरेक्ट ऑपरेशन फ्री हुआ है। कौन कराता है, कौन मोहल्ला क्लिनिक चलाता है? जिनकी सरकार है गोवा के अंदर, उन्होंने मोहल्ला क्लिनिक बनाया आपके लिए? किसी भी जो रूलिंग पार्टी के, अब तो 35 एमएलए है रूलिंग पार्टी के, है 33 एमएलए है रूलिंग पार्टी के, इन 33 एमएलए की किसी एमएलए के यहां मोहल्ला क्लिनिक चल रहा है? गोवा सरकार ने आपके लिए मोहल्ला क्लिनिक चलाए? गोवा सरकार ने आपके लिए फ्री का इलाज का इंतजाम किया? नियत ही नहीं है उनकी काम करने की, इसकी इसकी नियत है काम करने की, आम आदमी पार्टी के एमएलए की नियत है काम करने की। तो उसके पास पैसा नहीं है, उसके पास सरकारी पैसा नहीं है, फिर भी जुगाड़ पानी करके उसकी भावना सेवा करने की है, सर्विस करने की है, लोगों का दिल जीतने की उसकी भावना है, इसीलिए उसने ये मोहल्ला क्लिनिक बनाया। तो ये दिखाता है कि अगर आम आदमी पार्टी की फुल गवर्नमेंट बन गई गोवा के अंदर, तो क्या नहीं हो सकता। ऐसे ऐसे काम हो सकते हैं जो आज तक आपने जिंदगी में सोचे भी नहीं होंगे। ऐसे ऐसे पंजाब के अंदर, पंजाब और गोवा का एक साथ चुनाव हुआ था सेम टाइम, जब हम पंजाब में जाते थे कैंपेनिंग करने के लिए, तो दूसरी पार्टियां कहती थी ये झूठ बोल रहे हैं, पंजाब की सरकार घाटे में चल रही है, कहां से बिजली मुफ्त करेंगे, पंजाब के पास पैसा नहीं है। हमारी सरकार आई, हमने सरकार बनने के 4 महीने के अंदर सारे पंजाब की बिजली मुफ्त कर दी, आ गया पैसा। क्यों, कहां जा रहा था सारा पैसा? सारा चोरी हो रहा था पैसा, हमने चोरी रोक दी, सरकार बनी, चोरी रोक दी, अब रेवेन्यू भी आने लग गया। सरकार अभी भी पुराना, उन्होंने जो छोड़ के गए हैं घाटा, उसको घाटे को पुराने, हमारी सरकार अब घाटे में नहीं चल रही, जो मान साहब सरकार चला रहे हैं वो घाटे में नहीं चल रही, उनका पुराना जो 75 साल का घाटा है उसको भी धीरे धीरे कम कर रहे हैं,
जो लीगेसी हमने टेक ओवर किया उसको भी धीरे धीरे कम कर। सरकार में पैसे की कमी नहीं है, कोई अगर आके कहे ना सरकार घाटे में चल रही है, समझ जाना चोर है, एक नंबर चोरी कर रहा है। नीयत की कमी है, पैसे की कमी नहीं है, नीयत की कमी है। अच्छी नीयत वाले लोग लेके आओ, पैसा ही पैसा है सरकार के पास, किसी चीज की कमी नहीं है, सब मिलेगा आपको, सब तरक्की हो सकती है, सड़क, बिजली, पानी, स्कूल, अस्पताल, सब मिल सकता है आप लोगों को। तो दोस्तों आज मुझे बहुत अच्छा लगा और मुझे खुशी है कि बेनोलिम के लोग भी बहुत खुश हैं, और मैं समझता हूँ जैसे एक फूल होता है, फूल की महक चारों तरफ फैल जाती है, उसकी खुशबू चारों तरफ फैल जाती है, वैसे ही हमारी बेनोलिम और वेलिम कंस्टिट्यूएंसीज हैं, यहाँ पे हमारे जो MLA काम कर रहे हैं, ये फूल की तरह है, पूरे गोवा के अंदर महक की तरह फैलेंगे। 2027 में अगर आप लोगों ने जिम्मेदारी दी तो फुल गवर्नमेंट बनाएंगे गोवा के अंदर। और अभी जो लोकसभा चुनाव आ रहे हैं इसमें हमारा इंडिया अलायंस बना है नेशनल लेवल के अंदर, इन विच वी आर इन अलायंस विद कांग्रेस एंड मेनी अदर पार्टीज। तो गोवा इज ऑल्सो ऑन द टेबल, वी आर डिस्कसिंग गोवा ऑल्सो। जो भी डिस्कशन होगा, जो भी फाइनली डिसाइड होगा, उसके हिसाब से आप इंडिया अलायंस को जिताइएगा। थैंक यू सो मच, इट वॉज अ प्लेजर एंड एन ऑनर टू कम एंड मीट ऑल ऑफ यू। थैंक यू सो मच sir, for inspiring and motivating us towards the Aam Aadmi Party. We have Mr. Paul Lobo, spokesperson of Aam Aadmi Party, to extend a formal word of thanks. I think it's a great privilege and a proud moment today to have the great dignitaries, the great leaders, I call them great leaders, not politicians, but real leaders, our Arvind ji, our guru, who is inbuilt with vast of ideas, which has been captured, which has been copied by entire all the other old parties. That is the proudness for us and for all the Aam Aadmi volunteers and members here. Arvind ji, in spite of all the hectic trip, all the pressure, we really like to thank you and appreciate you coming to Benavli and meeting the people of Benavli constituency. Thank you, sir. Also, Man ji, you are another in making of Arvind ji. You are another Arvind ji for us. And thank you. We appreciate you. Really, what you have said, it is take home. We took it to Benavli and all over Goa. Thank you, Man ji, and Dr. Sandeep ji, and all the dignitaries on board. I like to thank, first of all, our people of Benavli. With this hot sun, they have stayed, they have witnessed this event, and they have respected our senior leaders and Aam Aadmi Party. We really thank you for the people of Benavli. We don't know how to thank you. Especially, we thank the media. Media is always there for a good cause. Thank you, media. For the police of Goa, and the police of our Kolba police station, we all also thank Mr. Richard and Mrs. Saira for giving us the space for this parking lot. We thank them sincerely from the bottom of our heart. We also thank our volunteers. Volunteers have done an excellent job, not only today, but from the day our MLA has been elected, they do as if it is their own. This is the spirit of our volunteers. This is the spirit of Aam Aadmi, our volunteers. We really thank and appreciate them. And lastly, I can tell you only one thing before you go. The idea, the model of Arvind ji is so clear, and it is so distracting for BJP that it is the only thing
they can move him, they can push him. That is the obstacle for them. So that vision, nobody can stop now. It is penetrated all over India. It is penetrated all over Benauli and all over Goa. Nobody can stop us, and we will show them when time comes during the next election. Thank you very much. Thank you for the moment.